वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारुफ करवा दें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हसीन अहमद है और मैं प्राइम कंप्यूटर कॉलेज का स्टूडेंट हूँ। ये आपका पहला टेस्ट है बेटा? जी सर। होम रो है। जी। अच्छा, एक सवाल आपसे पूछना है, आप हमें ये बता दें कि वर्ड में बनी हुई फाइल को क्या कहा जाता है? जी सर, डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट। शाबाश, ठीक है जी। आप टाइप करना शुरू कर देंगे। बदल हो रहा। क्यों? दोबारा कर लें, दोबारा करके देख लें टाइप एकदम। हाँ, कोई बात नहीं। कैमरे के सामने ऐसे ही होता है। बिल्कुल फ्री होके लिखें आप, इजी होके, बिल्कुल इजी होके। बस जा रहे हैं बेटा, ठीक है, ठीक है, चलिए। वालेकुम सलाम। नहीं, फिर ऐसा करते हैं, हम आपका टेस्ट पीर वाले दिन ले लेंगे। आप और तैयारी करें। ट्राई कर रहा हूँ। चलें, ठीक है, स्टार्ट करें। स्कोर क्या है? 32। यस, 32 आपका स्कोर है। इस हिसाब से आपको 25 में से 15 नंबर दिए जाएंगे, क्योंकि 30 से ऊपर और 40 से कम स्कोर है। ठीक है जी, शाबाश।